क्वेश्चन नंबर वन, द एंगुलर वेलोसिटी डिपेंड्स अपॉन द रेट ऑफ चेंज ऑफ द ए ऑप्शन एंगुलर एक्सेलरेशन, बी ऑप्शन एंगुलर डिस्टेंस, सी ऑप्शन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, डी ऑप्शन टॉर्क। वी नो दैट एंगुलर वेलोसिटी इज इक्वल टू द रेशियो ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एंड टाइम। सो एंगुलर वेलोसिटी डिपेंड अपॉन द rate of change of the angular displacement. So here C is the correct option, angular displacement. Question number 2, a small body attached at the end of an inextensible string completes a vertical circle, then its A option angular momentum remains constant, B option linear momentum remains constant, C option angular velocity remains constant, डी ऑप्शन टोटल मैकेनिकल एनर्जी रिमेन कॉन्स्टेंट। वी नो दैट वैन अ बॉडी इज अटैच्ड वन एंड ऑफ द स्ट्रिंग एंड इट कंप्लीट अ वर्टिकल सर्कल ड्यूरिंग इट्स मोशन, वैन ही कंप्लीट अ सर्कल इट्स टोटल मैकेनिकल एनर्जी रिमेन कॉन्स्टेंट। सो हेयर डी इज द करेक्ट ऑप्शन, वैन अ स्मॉल बॉडी अटैच्ड एट द एंड ऑफ एन इंस्टेंसिंग स्ट्रिंग कंप्लीट a vertical circle, then its total mechanical energy remain constant. Question number 3, the path followed by a projectile is called its A option territory, B option trajectory, C option tractor, D option trajectory. We know that when we thrown a body by giving some its initial velocity, then allow the body to move under the effect of gravity alone, then the path followed by that body is known as the trajectory. So here in this question, D option is the correct option. The path followed by a projectile is called its trajectory. Question number 4, 1 radian is defined to be the angle subtended where the arc length S is exactly equal to the A option radius of the circle, B option diameter of the circle, C option circumference of the circle, D option half of radius of the circle. If the length of arc, that is S, equal to the radius of the circle, then it is known as the 1 radian. So here A is the correct option. 1 radian is defined to be the angle subtended where the arc length S is exactly equal to the radius of the circle. Question number 5, a body is traveling in a circle at constant speed. It A option has an inward acceleration, B option has constant velocity, C option has no acceleration, D option has an outward radial acceleration. You can see in this figure, when an object move in a circular path, then there is a force act toward the center of circular path, that is known as the centripetal force, and another force which is away from the center of circular path, that is centrifugal force. If the speed of the body is constant, then there is a acceleration in the inward direction, and that acceleration is known as the inward acceleration. A option is the correct option. A body is traveling in a circle at constant speed. It has an inward acceleration. Question number 6. A car sometimes overturns while taking a turn. When it overturns, it is A option, the inner wheel which leaves the ground first. B option, either inner wheel or the outer wheel leaves the ground. C option, both the wheel leave the ground simultaneously. D option, the outer wheel which leaves the ground first. We know that while turning, the maximum allowed speed is V maximum is equal to square root of mu rg, where mu is the coefficient of friction, r is the radius of turn, and g is the acceleration due to gravity. For the inner wheel, the radius of the turn is less than the outer wheel, and therefore its maximum speed is also less
देन फॉर द आउटर व्हील. दस द इनर व्हील लीव्स द ग्राउंड फर्स्ट. मीन्स इफ द रेडियस इज लेस देन दैट व्हील लीव्स द ग्राउंड फर्स्ट. सो इनर व्हील हैज द लेस रेडियस देन इट इज लीव फर्स्ट. ए इज द करेक्ट ऑप्शन. अ कार समटाइम्स ओवरटर्न्स व्हाइल टेकिंग अ टर्न्स व्हेन इट ओवरकम इट इट्स द इनर व्हील विच लीव द ग्राउंड फर्स्ट. क्वेश्चन नंबर 7. द सेंट्रीपिटल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन अराइजेज व्हेन. ए ऑप्शन द डायरेक्शन ऑफ मोशन इज चेंज्ड. बी ऑप्शन द डायरेक्शन प्रोपगेशन इज चेंज्ड. सी ऑप्शन द डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी इज चेंज्ड. डी ऑप्शन द डायरेक्शन ऑफ प्रोजेक्टाइल इज चेंज्ड. वी नो दैट व्हेन अ बॉडी मूव इन अ सर्कुलर पाथ इफ द डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द बॉडी इज चेंज्ड देन द सेंट्रीपिटल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन अराइजेज. सो हियर इन दिस प्रॉब्लम ए ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन. द सेंट्रीपिटल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन अराइजेज व्हेन द डायरेक्शन ऑफ मोशन इज चेंज्ड. क्वेश्चन नंबर 8. द वर्ड सेंट्रीपिटल इज डराइव्ड फ्रॉम द टू ग्रीक वर्ड मीनिंग. ए ऑप्शन सीकिंग द एसोसिएशन. बी ऑप्शन सीकिंग द सेंटर. सी ऑप्शन टचिंग द सेंटर. डी ऑप्शन लीविंग द सेंटर. वी नो दैट व्हेन अ बॉडी मूव इन अ सर्कुलर पाथ देन देयर इज अ फोर्स रिक्वायर्ड दैट इज नोन एज द सेंट्रीपिटल फोर्स एंड दैट सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट्स टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कुलर पाथ एंड दिस वर्ड इज ड्राइव फ्रॉम द ग्रीक वर्ड सीकिंग द सिचुएशन. सो इन दिस प्रॉब्लम ए ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन. द वर्ड सेंट्रीपिटल इज ड्राइव फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड मीनिंग सीकिंग द सिचुएशन. क्वेश्चन नंबर 9. व्हेन एंगुलर वेलोसिटी चेंजेस विद रिस्पेक्ट टू द टाइम देन. ए ऑप्शन एन एंगुलर एक्सेलरेशन इज प्रोड्यूस्ड. बी ऑप्शन अ लीनियर एक्सेलरेशन इज प्रोड्यूस्ड. सी ऑप्शन इट कंस्टिट्यूट अ कपल. डी ऑप्शन अ लीनियर वेलोसिटी इज प्रोड्यूस्ड. वी नो दैट एंगुलर एक्सेलरेशन इज इक्वल टू एंगुलर वेलोसिटी अपॉन टाइम. मीन्स द टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी इज नोन एज द एंगुलर एक्सेलरेशन. व्हेन एंगुलर वेलोसिटी चेंजेस विद रिस्पेक्ट टू टाइम देन एन एंगुलर एक्सेलरेशन इज प्रोड्यूस्ड. सो इन दिस केस ए इज द करेक्ट ऑप्शन. व्हेन एंगुलर वेलोसिटी चेंजेस विद रिस्पेक्ट टू टाइम देन एन एंगुलर एक्सेलरेशन इज प्रोड्यूस्ड. क्वेश्चन नंबर 10. अ बॉडी इज मूविंग अलोंग अ सर्कल विद एन इंक्रीजिंग स्पीड. इट पोजेसेस ए ऑप्शन सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ओनली. बी ऑप्शन टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ओनली. सी ऑप्शन बोथ टेंजेंटियल एंड सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन. डी ऑप्शन नो एक्सेलरेशन. वी नो दैट व्हेन अ बॉडी मूविंग इन अ सर्कल एंड द स्पीड ऑफ अ बॉडी इज इंक्रीजिंग देन इट पोजेसेस बोथ टेंजेंशियल एंड सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन. सी इज द करेक्ट ऑप्शन. अ बॉडी इज मूविंग अलोंग अ सर्कल विद एन इंक्रीजिंग स्पीड. इट पोजेसेस बोथ टेंजेंशियल एंड सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन.